तो मैं बाइक लेके स्टार्ट कर दी मैंने बाइक, और मैं डांसिंग क्वीन और इकरा मानो के साथ हम जाएंगे आज पार्क में। तो देखते गाइस, ये देखो बाइक में जा रहा हूँ, रास्ते में उनको भी लेना है, ठीक है मैंने। तो ठीक है गाइस, अभी 2 मिनट के बाद मिलते हैं। तो भाई लोग, जैसे कि आप लोग जानते हैं, अभी ये देखो मैं पहुँचने वाला हूँ। तो ये देखो कुछ देर बाद के बाद ये देखो, अभी ये मेरे इंतज़ार कर रही थी, ठीक है। तो आज हम जाएंगे पार्क में, और वो भी ये देखो। अच्छा मुझे तो जूस पिला दो एक, ठीक है। अभी थोड़ा सा जूस पियेंगे तो फिर इसके बाद हम चलेंगे, ठीक है। अभी जूस जो है वो आने वाला है, ठीक है। हाँ, तो ये देखो भाई लोगों ने, इन्होंने मुझे जूस पिलाया, तो मिलते ये थोड़ा सा, ठीक है। अभी मिलेंगे पार्क में सीधा। तो काइंडली जो है वो हम आ गए इकबाल पार्क के सामने। तो आगे चल के ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, ठीक है। ये देखो इकबाल पार्क, ये इस टाइम ये देखो ये खाने वाले झूले। तो इस टाइम देखो भाई हम आ गए पार्क में, और ये देखो भाई बच्चे हैं, ठीक है। चलो इसके आगे जाएगी हम आगे, चलो ये देखो भाई, ठीक है। हाँ इतने आप रिजल्ट भी मेरे भी मेरे भाई को सरप्राइज कर दो। ये बेड़ा हैं झूठा खाने जा रहे। अच्छा झूठा खाने। अस्सलाम वालेकुम। हम झूठा खा रहे हैं। अच्छा हमें लाइक करो, फॉलो करो प्लीज, मेरे भाई को सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब चलो ये देखो, ये झूठे हैं, हम झूठे व्लॉग है, कोई नहीं मजेदार वैसे, ठीक है। चलो हैं कुदरी थे, चलो चल दे। चलो भाई, ये राबिया डॉन आ रही है। अच्छा बना रहे वीडियो, ठीक है भाई। अक्ल खोल के। तो इस टाइम मैं बनाने वाला हूँ इसकी एक वीडियो टिकटॉक पे, फेमस है इस तरीके बनाना, इस टिकटॉक पे फेमस है ये। हाँ ठीक है, चलो। ये देखो भाई इसकी वीडियो बना रहे हैं। दोबारा तो मैं लगाने वाला हूँ इस तीर कमान से निशाना, ठीक है। जो उससे पहला मिस हो गया, अब दूसरा ट्राई करें। 3 में से एक तो इंशाल्लाह लगेगा ही लगेगा। बिल्कुल, क्या कहती है मानो? बिल्कुल लगेगा। अभी मैं लगाऊंगा इसको। ये निशाना सही लगा था, पता नहीं आज इसको क्या हो गया। चल एक रह गया, ये इधर लगना चाहिए, इधर। अभी लगाऊंगा, पटक से वापस आएगा। ये बाहुबली है, बाहुबली जी। और वाह।